80% लोग मेथी लगा लेते हैं लेकिन उसको सही से उगा नहीं पाते हैं, क्योंकि मेथी में एक प्रॉब्लम आता है। मेथी जर्मिनेट होने के बाद ना एक साइड सो जाता है और यहीं से प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसा ना हो इसके लिए क्या करें, सबसे पहले मिट्टी की बात करते हैं। एकदम सिंपल मिट्टी बताते हैं। आपको लेना है 60% मिट्टी और 40% खाद, और इसमें थोड़ी सी नीम की खली को ऐड करना है। उसके बाद कम से कम 6 इंच गहराई वाले ग्रो बैग या फिर कंटेनर लेना है। उसके बाद आपको मिक्स करना है इसमें कोई भी फंगिसाइड जैसे ट्राइकोडर्मा हो गया। अगर नहीं है तो किचन में जाइए, हल्दी पाउडर ले आइए और 1-2 चम्मच इसको